वीडियो लाइक करो और हाँ मित्रों दोस्तों ने चौकसी करशो तो विषय हिंदी में इकाई पुस्तक हमारी मित्र तो एनी अंदर जो ये प्रश्न एक सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए सुंदर फुल और पत्तियों से बने गुच्छ को गुलदस्ता कहते हैं मन की सफाई का कार्य पुस्तक करती है मूल्यहीन शब्द का विलोम शब्द मूल्यवान है पत्र किताबों का महत्व बताया गया है

આ બધું જ ગેમ ડાઉનલોડ કરીએ Google પ્લે સ્ટોર ત્યાં જઈને વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરવી ઓપન કરશો એટલે આ પેજ ખુલશે જેમાં તમારા મોબાઈલ નંબર નાખી સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો એટલે પેડ ફોર્સમાં જુદા જુદા પેડ પ્લાન એક્ઝામ પેપરમાં અત્યાર સુધી લેવાયેલી એકમ કસોટીના પેપરો ત્રણથી બારમાં ત્રણથી બાર ધોરણના વિડીયો તમારું ધોરણ પસંદ કરી વિષય પ્રમાણે પાઠવા જ વિડીયો જોઈ શકશો प्रश्न एक इकाई के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक दो वाक्य में लिखिए पत्र में पता किस और लिखा गया है तो पत्र में पता दाई और लिखा गया है पत्र किसने किसको लिखा है पत्र पूजन ने मित्र मनोज को लिखा है पाठशाला में कौन सा अभियान चल रहा था पाठशाला में वांचे गुजरात का अभियान चल रहा था पत्र कब और कहा से लिखा गया है पत्र 4 अगस्त 2011 को एक सौ पंचानवे उमिया नगर सोसाइटी मुंद्रा जिला से लिखा गया है वाचे गुजरात अभियान के दौरान कौन सा सूत्र घोषित किया गया था तो वाचे गुजरात अभ्यास अभियान के दौरान जो पुस्तक के मित्र हो मेरे भी मित्र यह सूत्र घोषित किया गया था मनोज ने कौन सा संकल्प किया था मनोज ने संकल्प किया था कि दोस्तों के जन्मदिन या शुभ अवसरों पर शुभकामना के साथ साथ किताबों की मूल्यवान भेंट देंगे किताबें हमें क्या क्या देती है किताबें हमें ज्ञान प्रेरणा मनोरंजन और जीवन के प्रति नई दृष्टि प्रदान करती है किताबों के बारे में पूज्य गांधी जी के विचार क्या है किताबों के बारे में पूज्य गांधी जी ने कहा था कि पुस्तकें मन के लिए साबुन का कार्य करती हैं मन में जो अज्ञान है अंधकार है उसे मिटाकर ज्ञान का संचार करती है। अपने अपने जन्मदिन पर आमंत्रित करते हुए अपने पत्र लिखे पांच सौ एक अम्बेवेली उत्तरायण जिला सूरत दिनांक सात एक दो हजार पच्चीस प्रिय मित्र नमस्कार मुझे आशा है कि तुम स्वस्थ और खुशहाल हो मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि मेरा जन्मदिन तेईस एक दो हजार पच्चीस को है और मैं इस खास दिन को तुम्हारे साथ मनाना चाहता हूँ यादगार बना सकते हैं आयोजन की शुरुआत पांच बजे होगी तुम्हें यह सुनिश्चित करना है कि तुम समय पर पहुंच सको ताकि हम मिलकर अच्छे समय का आनंद ले सके मुझे पूरा विश्वास है कि तुम्हारा साथ हमें बहुत खुशी देगा और हम सभी इस दिन को मिलकर मनाएंगे कृपया अपनी उपस्थिति की पुष्टि जल्दी कर देना ताकि मैं सभी व्यवस्थाएं सही से कर सकूं तुम्हारा दोस्त राजीव मेहता प्रश्न तेना डाकघर जाकर पोस्टरकार्ड अंतरदेशीय पत्र लिफाफे के मूल्यों का पता कीजिए और उनमें क्या अंतर है वह लिखिए पोस्टरकार्ड पचास पैसे पोस्टरकार्ड खुला होता है इसमें लिखने के लिए अधिक जगह नहीं होती अंतरदेशीय पत्र ढाई रुपये इससे लिखने के बाद तीन और से मोड़कर बंद किया जा सकता है उसका उपयोग केवल अपने देश में ही हो सकता है लिफाफा पांच रूपये अलग कागज पर पत्र लिखकर और उसे मोड़ कर लिफाफे में रखा जाता है इसमें पत्र सुरक्षित रहता है लिफाफे पत्र के अलावा बहने अपने दूर रहने वाले भाइयों को राखी भेजती है त्यार जोड़ मिलाई सौदागर व्यापारी तमोली तमबोड़ी तपान बजाज कापड़ियों हलवाई कंदोई पंसारी गांधी जोड़ मिलाई खाटलो खटबुंडा खा, खाट खटबुना टपाली डांकिया संघाड़ियों खरादी घड़ियारी घड़ी साज कुंजड़ा चित्र को देखकर निम्नलिखित वाक्य पढ़िए और क्रियाओं को जानिए बराबर ये बाग है यह एक बाग है बच्चे झूला झूल जुल रहे हैं माली पौधे को पानी दे रहे हैं मित्रों तो वाक्य में प्रयोग कीजिए उपयुक्त क्रिया पढ़ना श्याम पुस्तक पढ़ रहा है चलना रमेश सड़क पर चल रहा है दौड़ना वह मैदान में दौड़ रहा है खाना पूर्वा खाना, खाना खा रही है पीना रंजना पानी पी रही है खेलना पवन को मैदान में खेल रहा है देखना सपना टेलीविजन देख रहे हंस है, रहे हैं चित्र को देखकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए स्कूटर वाला क्यों रुक गया है ट्रैफिक सिग्नल पर लाल लाइट शुरू होने से स्कूटर वाला रुक गया है ट्रैफिक सिग्नल में कितने रंग की लाइटें होती है ट्रैफिक सिग्नल में तीन रंगों की लाइटें होती है लाल हरा और पीले साइकिल वाला हाथ क्यों दिखा रहा है साइकिल वाला दाई तरफ मुड़ना चाहता है इसलिए हाथ दिखा रहा है दूसरे चित्र में मित्रों

मोबाइल उपयोग निषेध कार निषेध निम्न लिखित वाक्यों को पढ़िए आप ऐसे तीन सरल वाक्य बनाकर लिखिए मैं भोजन कर रहा हूं, हूं किशन गाना गा रहा है निम्न लिखित वाक्यों को पढ़िए और इसे तीन वाक्य लिखिए पूनम ने किताब पढ़ी परंतु उसे समझ नहीं आई मैं स्कूल आया और वह घर चला गया उसे सेब पसंद नहीं है लेकिन केले उसे बहुत पसंद है वाक्य को पढ़िए मिश्र के तीन। विशाल ने जो मोबाइल खरीदा है वह नया है जब दुर्घटना की खबर सुनी तब मन दुखी हो गया वह एक अच्छा ले, लेकिन चाहता है। के बारे में आपकी में दिन का वर्ण कीजिए हमारी पाठशाला में 26 जनवरी 2025 को गणतंत्र दिवस के अवसर पर एक भव्य समारोह आयोजित किया गया सुबह सुबह स्कूल के प्रांगण में शिक्षक और विद्यार्थी बड़ी धूमधाम से एकत्रित हुए विद्यालय के प्रधानाचार्य ने सबसे पहले राष्ट्रीय ध्वज को फहराया ध्वजारोहण तो के साथ ही हमारे समस्त विद्यार्थियों ने जनगण मन गाया ध्वजारोहण तो के बाद प्रधानाचार्य ने अपने संबोधन में गणतंत्र तो दिवस के महत्व पर प्रकाश डाला और हमें अपने देश की एकता अखंडता और संविधान के प्रति सम्मान रखने की प्रेरणा दी इसके बाद विद्यालय के विभिन्न कक्षा के छात्रों ने सांस्कृतिक कार्यक्रमों की प्रस्तुति दी कक्षा दस के विद्यार्थियों ने एक नृत्य प्रस्तुत किया जो भारतीय संस्कृति और एकता का प्रतीक था कक्षा आठ के विद्यार्थियों ने देशभक्ति गीत प्रस्तुत किया जिसे सुनकर सभी का मन प्रसन्न हो गया कक्षा सात के छात्रों ने एक नाटक प्रस्तुत किया जिसमें भारत के संघर्ष और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद संविधान की महत्ता को दर्शाया गया यह नाटक सभी के दिलों को छू गया समारोह के दौरान विद्यालय में विभिन्न प्रतियोगिताओं के विजेताओं को पुरस्कार भी दिए गए चित्रकला निबंध लेखन और भाषण प्रतियोगिता में पहले स्थान प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को प्रधानाचार्य ने शील्ड और प्रमाण पत्र प्रदान किया समारोह का समापन भारत माता की जय के उद्घोष साथ हुआ गणतंत्र दिवस का यह समारोह न केवल हमारे राष्ट्रीय पर्व का उत्सव था बल्कि यह हमें अपने देश के प्रति प्रेम और कर्तव्य की भावना भी सिखाता है तो आ साथ विद्यार्थी मित्रों सरस मजा न सोल्यूशन अई गयु तो मित्रों दोस्तों सब्सक्राइब करो विडियो लाइक करो वीडियो केव लगे तो ते जरूर कोज तो अँधी राखी अस्तु जय हिंद जय भारत